अपनी पुश्तैनी जमीन को सुरक्षित रखने के लिए उत्तराखंड में भू कानून और चकबंदी की मांग काफी लंबे समय से हो रही है। जब सरकार द्वारा इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया तो युवाओं ने सोशल मीडिया के माध्यम से इस मुहिम को और तेज किया। चुनाव से पहले युवाओं के आक्रोश को शांत करने के लिए सरकार द्वारा तत्काल एक कमेटी का गठन किया गया, परंतु कमेटी अपनी रिपोर्ट सौंप पाती उससे पहले ही उत्तराखंड में आचार संहिता लागू हो गई थी। कहीं न कहीं बीजेपी को कमेटी गठित करने का फायदा इन चुनाव में मिला है। चुनाव के पश्चात पुनः प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनी। सरकार गठन होने पर सभी की नज़र पुष्कर सिंह धामी जी पर लगी है, क्योंकि कमेटी का गठन स्वयं पुष्कर सिंह धामी जी ने किया था। इसी बीच अपर सचिव द्वारा 6 अप्रैल को गठित कमेटी की समीक्षा बैठक के आदेश जारी किए गए हैं। अब उत्तराखंडियों को थोड़ी आशा जगी है कि अब उत्तराखंड की सरकार सकारात्मक निर्णय लेने की ओर अग्रसर है और अब शायद उत्तराखंड के आंदोलनकारियों के सपनों का उत्तराखंड बनना संभव है। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।